नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोग अच्छे और स्वस्थ होंगे, अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। आज हम अपना फ़ोन में डबल आवाज़ करेंगे, वो भी आसान तरीका से। ये 100% रियल है। इसके लिए आपको प्ले स्टोर ढूंढना होगा। फाइनली मेरा प्ले स्टोर यहाँ पे है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। मैंने कर दिया। यहाँ पर मैं लॉक लगाया था, मैं अनलॉक कर देता हूँ। यहाँ पे आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत होगी, उसका नाम है वॉल्यूम बूस्टर। यहाँ पे सर्च करते हैं, लिखते हैं वॉल्यूम बूस्टर। ये रहा, पहले नंबर पे शो कर रहा है ये। इस पर आपको क्लिक कर देना है। मैंने कर दिया क्लिक। ये वाला ऐप आपको मिलेगा, ये वाला। इस पे आप लोग को क्लिक कर देना है। कर दिए हैं, मेरा पहले से ही अपलोड है। अब हम इस बैक आते हैं, मेरा पहले से इंस्टॉल है। वॉल्यूम बूस्टर ढूंढ लेते हैं, कहाँ पे है मेरा वॉल्यूम बूस्टर। VOLUME, ये रहा। अब मैं अनलॉक कर देता हूँ। ये ऐसा इंटरफेस आपको मिलेगा। आपको यहाँ सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आपको सेटिंग पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे फिर सेटिंग पे मिलेगा, यहाँ पे फिर सेटिंग का है, यहाँ पे भी आपको क्लिक कर देना है। कर दिए हैं। यहाँ पे आपको ये ऐसे मिलेगा, आपको ऑफ कर देना है इसको। फिर बैक आते हैं, यहाँ पे आपको 30 से 35% रखना है। 30 से 35 मैंने रख दिया हूँ, 30 से 35। अब यहाँ पे वॉल्यूम को आपको फुल कर देना है। बूस्टर को आप 35% ही रखें, अधिक रखेंगे तो आपका फ़ोन का स्पीकर फट भी सकता है। अब आपका फ़ोन में आवाज़ बढ़ गया होगा।